जिंदा हूँ तुझे ये निंजा ले लो, सबसे बेस्ट गाड़ी है। इससे परेशान नहीं करेगी आपको, और इसके बराबर एवरेज है उसका। कितने 45 40 45 बहुत 40-45 देगी। हाईवे में तो 55 निकालते हैं। निंजा 300 मैंने निकाला हुआ है। अब ट्राई मारो, ₹1,00,000 की मिल जाती है क्या? देखो हेड चेक कर रहे हैं। हाँ ये भी लिखिए सर, लिखिए सर। अरे क्लच प्लेट दे रहे हैं इसकी। छोड़ दे इसको, साइड में दबा दे, लेता हुआ चला जा। हेड सुबह ग्राइंड करवा के इंटवेंट दे जाना, फिटिंग कर दूंगा मैं इंटवेंट। नहीं 50-60 हज़ार आजकल। 5 साल करवा लो किस्त पे, मंथली आपकी 6-7 हज़ार रुपये के आसपास है। एक अल्टो लेने जाते हो तो भाई तो 50,000 रुपये जमा करा दो, लिया। अरे कल पवन संजू। हाँ भाई बोलो, क्या हाल चाल? बढ़िया। नहीं निंजा तो ग्रीन में ही अच्छी लगती है। वो हम देख लो बहन जो वाइट कलर में, हम स्पेशल अलग ही है। देखो गाइस, ये हो रहे हैं इसके क्लिप प्लेटर सेट, और डाल देना, फिटिंग करके डाल देना। साइड में दबा दे पूरा। और इसका रोलर भी ले आना एक कल सुबह, ₹10 का आएगा। उसके पास करवा देना उसको। हाँ 10 बजे खोल लेता हूँ। नहीं चारों एक साथ करो, चारों एक साथ करो। चारों एक में डालो? नहीं हाँ एक में डालो। नई गाड़ी लेंगे। हेलो भाई कैसे हो? ₹2 लाख पैसे का प्रोजेक्ट, उसको पड़ी कितने की? ₹3 लाख की पड़ी वो गाड़ी है।